अमित कुमार के घरेलू नुस्खे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में कुछ नुस्खे ऐसे लाए हैं हम जिनको इस्तेमाल करके आप अपने किसी भी तरह की खांसी को दूर भगा सकते हैं और उनको जड़ से मिटा सकते हैं। खांसी एक ऐसी कॉमन प्रॉब्लम है जो कभी भी किसी को भी किसी भी समय में हो सकती है। दोस्तों, खांसी का मुख्य लक्षण है गले में खराश होना, गले में बलगम होना, सीने में दर्द, सीने में जलन और जकड़न सी महसूस होना। खांसी किसी वायरल इन्फेक्शन, सर्दी जुकाम या फिर ज्यादा धूम्रपान की वजह से किसी को भी हो सकती है। दोस्तों, इसका कफ सिरप या कई तरह की एलोपैथिक दवाएं मार्केट में मिलती हैं जिनके साइड इफेक्ट भी होते हैं लेकिन आराम भी करती हैं। दोस्तों, ऐसे साइड इफेक्ट वाली चीजों का इस्तेमाल ना करके यदि हम घरेलू उपचारों का इस्तेमाल करें तो ये बहुत इफेक्टिव भी है और इसके साइड इफेक्ट भी नहीं है। सबसे बड़ी बात इनमें घरेलू उपचारों में यही होती है। दोस्तों, इसके लिए हम आपको 3 नुस्खे बताने जा रहे हैं। तीनों बहुत ही कारगर हैं, बहुत ही उत्तम हैं खांसी को ठीक करने के। सबसे पहला नुस्खा ये है कि दोस्तों, जो देख रहे हैं आप, ये हल्दी है और हल्दी से ही हम आपको 3 नुस्खे बताने जा रहे हैं जो तीनों बहुत ही अच्छे हैं। हल्दी खांसी को दूर करने की सबसे उत्तम और सबसे कारगर दवा है। हल्दी सदियों से बहुत सारे रोगों में और बहुत सारी दवाओं में इस्तेमाल होती चली आ रही है। दोस्तों, आज इसी के इस्तेमाल से हम आपको 3 नुस्खे बनाने जा रहे हैं जो खांसी के लिए बहुत ही कारगर हैं। इसके लिए पहला नुस्खा ये है कि आप आधा कप पानी लें और उसको थोड़ा सा उबाल लें और इसमें आधा चम्मच हल्दी का पाउडर डालें और आधा चम्मच आप डालें इसमें काली मिर्च का पाउडर और इसमें 2 चुटकी दालचीनी का पाउडर भी मिला लें। इन तीनों चीज़ों को मिलाकर 2 से 3 मिनट तक इसको फिर से उबालें और उबालने के बाद आप इसको हाथ से उतार लें। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, हल्का गुनगुना जब हो जाए, तब इसमें आप 1 चम्मच शहद मिलाकर इसको अच्छे से मिक्स करके और चाय की तरह पिएं। पहला नुस्खा लेते के साथ ही आपकी खांसी में फर्क पड़ेगा और 2 से 3 दिन यदि आपने इस्तेमाल कर लिया तो आपकी खांसी जड़ से जाती रहेगी। दूसरा उपाय यह है कि आप हल्दी की हर्बल चाय बनाकर भी पी सकते हैं। इसका तरीका यह है कि 1 कप पानी लें और उसमें आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच अजवाइन, ये 2 चीज़ें मिलाएं। आधा चम्मच आप हल्दी का पाउडर मिलाएं, साबुत हल्दी नहीं, हल्दी का पाउडर मिलाएं और आधा चम्मच अजवाइन मिलाएं इसमें और उस पानी को धीमी आंच पर उबालने के लिए रख दें। पानी जब आधा कप रह जाए तब उसको थोड़ी देर के लिए रख दें। जब हल्का गुनगुना रह जाए तब उसमें आप शहद मिलाएं 1 चम्मच, ठीक है, 1 चम्मच उसमें शहद मिलाएं और उसको अच्छे से मिक्स करके चाय की तरह गुनगुना पिएं उसको। और इसी तरह से पहला नुस्खा लेते के साथ ही पहला खुराक आप लेंगे तो उसी वक्त आपको खांसी में फर्क पड़ जाएगा। 2 से 3 दिन तक आप इसको इस्तेमाल करेंगे और आपकी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। तीसरा नुस्खा इसकी ये है कि हल्दी को प्रयोग करने का एक और आयुर्वेदिक तरीका ये भी है कि साबुत हल्दी को भून लें और उसको कूट पीस कर पाउडर बना लें। उसको भूनने का तरीका आप इसको तवे के ऊपर भी डालकर भून सकते हैं या डायरेक्ट आंच के ऊपर भी इसको भून सकते हैं और उसके बाद फिर उसको कूट पीस कर पाउडर बना लें। अब उस पाउडर का आपको आधा चम्मच हल्दी का आधा चम्मच पाउडर लेना है, आधा चम्मच उसमें पानी मिलाना है और 1 चम्मच उसमें फिर से शहद मिलाना है और उसका सेवन आपको सुबह करना है और इसी तरह से बनाकर शाम को एक खुराक उसको शाम को लेनी है। दोस्तों, ये तीनों जो नुस्खे हमने आपको बताए हैं, तीनों नुस्खे ये 2 बार लेने हैं, सुबह को 1 बार और 1 बार शाम को, लेकिन इनमें से एक ही नुस्खा आपको इस्तेमाल करना है, ठीक है। सारे नुस्खे, तीनों के तीनों नुस्खे 2-2 बार लेने हैं, 1 बार सुबह 1 बार शाम को, लेकिन एक ही नुस्खा लेना है इन तीनों में से। और इस तरह से आप 2 से 3 दिन तक यदि आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो आपकी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी और फिर कभी नहीं होगी। ये आयुर्वेदिक है, पूरी तरह से सेफ है, इसलिए आप इसको यूज कर सकते हैं। इसके साइड इफेक्ट आपको बिल्कुल भी नहीं होंगे। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही।
हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले। दोस्तों, हम फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। टिल देन, बाय बाय एंड टेक केयर।